कुमार साहब थैंक यू। जी आप अब चिंता न कीजिए, हम अभी तुरंत खाली करा दें। जी सर, आप बस हमारा ख्याल रखिएगा। जी अरे सिंह साहब। कुमार साहब। हाँ साहब बोलिए। नोटिस तो मिला ही होगा। साहब खाली मत करवाए, बहुत दिनों से मैं यहाँ हूँ, रोजी रोटी का सवाल है मेरा। अरे ये हमारे हाथ में नहीं है, और ये जो तुम काम कर रहे हो ना यहाँ पे, ये सब इलीगल है। लाइसेंस नहीं है तुम्हारे पास। क्या लाइसेंस साहब? देखो ये जगह तो खाली करनी ही पड़ेगी। अभी प्यार से समझा रहे हैं, 4 बजे तक ये ज़मीन खाली हो जानी चाहिए, वरना चलो रे तुम लोग लाइसेंस दिखाना पड़ेगा। तुम लोग क्यों यहाँ से चलो। अरे कुमार साहब हाथ में लगी। थैंक यू वेरी मच। मेरे को अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स मिल गया। अभी बस एक आरटीआई एप्लीकेशन करवा दीजिए ना। करा दोगे तो बहुत मेहरबानी होगी। हम रेडी है। सुंदर श्रीवास्तव, 2 दिन पहले आया था, नाम याद है। मैं आता हूँ 5 मिनट। ठीक है, थैंक यू। कहा था यार तू, 15 मिनट पहले चाय बोला था उसको। लो साहब जी लो। और बीड़ी भी बोले नहीं करते। ठीक है चाय। याद है ना 5 दिन के पैसे पहले धंधा पानी नहीं है, बाद में ले लेना। अरे छोटू एक चाय पिला यार। भैया ज़मीन खाली करवाने के लिए एप्लीकेशन चाहिए भैया। जमीन तो हमें भी खाली करवानी है। प्लीज़ भैया ऐसा मत बोलिए भैया, प्लीज़ भैया। ठीक है बैठिए। थैंक यू। तेरे को एक बार में समझ नहीं आ रहा, समझाया था ना, ये ताम जाम समेट और निकल यहाँ से। चल निकल। ए भाई कहीं और जाके चाय पी। चल निकल, गुस्सा मत दिला मेरे को, मैं बता रहा हूँ। जी सर, नहीं बस हो रहा है जी सर। जी लाइसेंस दिखा तू मेरे को, अपना लाइसेंस दिखा, मैं देखता हूँ तेरे को। तू रुक। तू कितनी बारी बोलना पड़ेगा तेरे को निकलने के लिए यहाँ पे? एक बात में समझ नहीं आती। हाथ जोड़ते हैं सर, धंधा है अपना। मेरा दिमाग मत खराब कर, निकलने यहाँ से। सब अब मेरे पास जो है रख लो सर। साले रिश्वत निकल बे। सब ऐसा रिश्वत देता साले, रिश्वत देता। निकल यहाँ से, निकल। सर जा रहे सर। प्यार से समझाओ, बात समझ नहीं आती। निकल यहाँ से। जा रहे क्या है, सरकार भी पूरा धंधा चौपट कर दिया, कहीं और धंधा करते हैं यार। चलो हाँ हो गया हाँ सर, हाँ बस खत्म करा ही रहा हूँ मैं। क्या रे समझ नहीं आ रहा तेरे को? एक बात में क्या हल्के में ले रहा है क्या? साहब बस एक लेटर है उनका, उसके बाद मैं पूरा साफ करूँ। यहाँ सरकार साला सर पे तांडव कर रही है, तो वो लेटर की पड़ी है। ये लेटर में साले निकल साले यहाँ से। समझ में नहीं आता, प्यार समझाओ, मैंने समझते नहीं है।